નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મિત્રો આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર ધોરણ સાત વિષય હિન્દીની સ્વ અધ્યયન પોથીનો પાઠ પહેલો ચિત્ર કે સંગ સંગસંગની વાત કરવાના છીએ તો મિત્રો અહીંયા સ્વ અધ્યયન પોથીનો ધોરણ સાત વિષય હિન્દીનો પાઠ પહેલો છે પાઠ પહેલાંનું આ રીતનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન છે મિત્રો આવા જ સોલ્યુશન મેળવવા માટે આપણી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને આ વિડીયો તમારા મિત્રો સાથે શેર કરો બીજું કે મિત્રો આપણી યુટ્યુબ ચેનલ પર ધોરણ સાતના સ્વ અધ્યનપથી દરેક વિષયના સોલ્યુશન મૂકેલા છે જે તમને મારી યુટ્યુબ ચેનલના પ્લેલિસ્ટમાંથી મળી જશે તો મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ સાત વિષય હિન્દીની સ્વ અધ્યનપથી નો પાઠ પહેલો ચિત્ર કે સઘસંઘ તો અહીંયા પ્રશ્ન એક ચિત્રકા અવલોકન કર કે સહી વિકલ્પ ચૂન કર बॉक्स में राइट का निशान कीजिए तो अँ राइट है तो पेलू है गुब्बारे के हाथ में कितने गुब्बारे है तो अः जवाब से सात त्यार पीजू साइकल वाले में आ, साइकल वाले के हाथ में क्या है तो पंप त्यार पी तीज रिक्शा में कितने यात्री बैठे तो एक चौथू कुंजड़ीन सब्जी बेचने कहाँ नहीं जा सकती तो अस्पताल रबर से बनी चीज कौन सी है तो किताब कौन सी नहीं है तो किताब त्यार प्रश्न बे प्रश्न एक के चित्र का अवलोकन करके प्रश्नों के उत्तर लिखिए तो पहला प्रश्न चित्र में कौन कौन से यातायात के साधन दिखाई दे रहे तो चित्र में साइकल मोटरसाइकिल ऑटो तो रिक्शा बाइक आदि यातायात के साधन दिखाई दे रहे हैं बीजू मोची क्या काम करता है जो चित्र में मोची ग्राहक आने की राह देख रहे हैं यदि ग्राहक आए तो उसे चप्पल भी देता है या बूट पॉलिश कर देता है प्रश्न त्रण शब्दों को हिंदी में लिखिए फुगो तने गुब्बारा साग भाजी वाड़ी कुछ साइकिल तो साइकल थामो खम्भा पोपट तोता कूत्रो तो कूता चौथों साइकिल वाला साइकिल में हवा क्यों पर रहा है साइकिल की टायर से हवा निकल गई होगी या पंचर हुआ होगा इसलिए साइकिल वाला साइकिल में हवा पर रहा होगा पांचवा ईंधन के बिना चलने वाले यातायात के साधनों का नाम लिखिए ईंधन के बिना साइकिल आदि यातायात के साधन ईंधन के बिना भी जा सकते हैं। प्रश्न त्र चित्र का अवलोकन करके प्रश्न के उत्तर लिखिए तो चित्र नो अवलोकन करने चित्र जो प्रश्न न जवाब लख पहलू टायर के अलावा फटने वाली चीजों का नाम लिखिए टायर के अलावा फटने वाली अन्य चीजों गुब्बारा फुटबॉल बास्केटबॉल तकिया तो आदि बीजू टायर फटने का प्रभाव किन किन पर नहीं पड़ा क्यों टायर फटने का प्रभाव रिक्शा कार और मकान पर नहीं पड़ा क्योंकि वह सब टायर फटने की जगह से दूर है तीजु सब्जियों के अलावा बिकने वाली चीजों का नाम लिखिए सब्जियों के अलावा बिकने वाली चीज गुब्बारा चप्पल और दुकान में रखी चीज है चौथा टायर फटने के बाद साइकिल वाले ने क्या हुआ टायर फटने के बाद धमाका होने की वजह से साइकिल वाला आदमी गिर पड़ता है प्रश्न 4 नीचे दिए गए चित्र का आठ दस वाक्य में वर्णन कीजिए तो आ चित्रे आमार आठ दस वाक्य में वर्णन करने चित्र में एक ग्रामीण बाजार का दृश्य है बाजार में कई दुकान है वो भिन्न प्रकार का सामान बेच रहे हैं लोग दुकान पर सामान खरीद रहे हैं बाजार में कुछ बच्चे भी खेल रहे हैं चित्र में कुछ पेड़ और घर भी दिखाई दे रहा है बाजार में एक महिला टोकरी में सामान ले जा रही है एक आदमी अपनी दुकान पर बैठा है एक बच्चा अपनी माँ के साथ चल रहा है बाजार में कई लोग घूम रहे हैं। चित्र एक व्यस्त और जीवंत बाजार का दृश्य दिखाता है प्रश्न पांच प्रश्न क्रमांक चार में दिए गए चित्र पर से प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहले यह चित्र कहाँ का है यह चित्र किसी गांव के बाजार या सब्जी मंडी का है चित्र में कौन कौन सी क्रिया यह हो रही है चित्र में कई सारी क्रियाएं हो रही है। जैसे कि खरीदने की बेचने की चलने की खेलने की खाने की बातें करने की और आदि त्रीजु सामान ले आ, सामान लाने के लिए आप साथ में क्या ले जाते हैं मैं जब भी कोई सामान लाने की चाहता हूँ तो अपने साथ कपड़े की थैली लेकर जाता हूँ चौथों आपका घर में सब्जी लाने के लिए कौन कौन जाता है आपके घर में सब्जी लाने के लिए कौन कौन जाते हैं मेरे घर में सब्जी लाने के लिए ज़्यादातर मेरी माँ जाती है कभी कभी दादी भी लेकर आती है आपको अगर इन दुकानों में से कुछ खरीदना हो तो क्या खरीदेंगे मुझे अगर इन दुकानों में से कुछ भी खरीदना हो तो मैं कुछ सब्जियां और ताजे फल खरीदूंगा प्रश्न छ चित्र के अवलोकन करके आठ दस वाक्य में वर्णन कीजिए तो चित्र ना आठ दस वाक्य बना है चित्र जो आठ दस वाक्य है तो यह चित्र एक सड़क का दृश्य दिखाई देता है चित्र में एक ऑटो रिक्शा एक व्यक्ति के साथ टकरा गया है अकस्मत के कारण एक व्यक्ति के पैर में से खून निकला हुआ है शायद उस आदमी की टांग टूट गई है यह अकस्मत देखकर एक आदमी उसकी मदद करने के लिए दौड़कर आ रहा है एक या यात्री ऑटो रिक्शा में बैठा हुआ है सड़क के किनारे बैठे हुए कुछ लोग अकस्मत के बारे में बात कर रहे हैं त्यार पी प्रश्न सात प्रश्न सात क्रमांक में प्रश्न सात प्रश्न क्रमांक छ में दिए गए चित्र का अवलोकन करके प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहलू चित्र में क्या हुआ है चित्र में एक आदमी का पैर ऑटो रिक्शा के नीचे आ गया है और उसके पैर से खून बह रहा है बीजू इस घटना के बाद क्या हुआ होगा इस घटना के बाद आसपास खड़े लोग ने घायल आदमी को अस्पताल पहुंचाया होगा त्यार तीजू एक सौ आठ हेल्पलाइन नंबर का उपयोग कैसे होता है यदि किसी का अकस्मात होता है तो एम्बुलेंस को बुलाने के लिए मोबाइल फोन से एक सौ आठ नंबर पर कॉल करना होगा त्यार पछी चौथों अस्पताल में कैसे इलाज होता है अस्पताल में दर्दी की बीमारी या तकलीफ जानने के बाद आवश्यकता अनुसार उसका इलाज किया जाता है पाँचवों घटना के स्थल पर तात्कालिक इलाज कैसे कर सकते हैं घटना के स्थल पर तात्कालिक इलाज करने के लिए हमारे पास प्राथमिक सार्वर प्राथमिक सर्वर की कुछ चीजें होनी चाहिए जिससे हम इलाज कर सकते हैं ત્યાર પછી प्रश्न 8 આવે છે નિમ્ન લિખિત પરિચ્છેદ કો પઢકર નીચે دیے گئے પ્રશ્નો કે ઉત્તર લખીے તો ફકરો છે અને પ્રશ્નોનો જવાબ લખવાનો છે પહેલો વિદ્યાર્થી જીવન મે કонસે ગુણ પ્રાપ્ત ہوتے ہیں વિદ્યાર્થી જીવન મે ઈમાનદારી ઈમાનદારી ય અન્ય માનવીય ગુણ પ્રાપ્ત ہوتے ہیں बीजो हमारे जीवन में अनुशासन क्यों होना चाहिए अनुशासन हमें जीवन के पथ पर आगे बढ़ बढ़ने में मदद करता है और जीवन की कई नई मजबूत जीवन की नई मजबूत बनाता है जिसके जीवन की इमारत मजबूत होती है त्रीजो विद्यार्थी जीवन का उद्देश्य क्या होता है विद्यार्थी जीवन का उद्देश्य हमें अनुशासन और अध्ययन करना सिखाना है और यह हमें जीवन के पथ पर पत आगे बढ़ाने तथा मानवीय गुणों को प्राप्त करने में मदद करते हैं आपके जीवन में किस का मार्गदर्शन मिला है कैसे मुझे अपने जीवन में अपने माता पिता और शिक्षकों से मार्गदर्शन मिला है माता पिता ने अच्छे रास्ते पर चलकर और सीख सीख सकते हैं अच्छा आचरण करके यह बातें सिखाई है पाँचवों परिच्छेद को उचित शीर्षक दीजिए इस परिषद को हम विद्यार्थी जीवन का महत्व या सार्थक विद्यार्थी जीवन यह शीर्षक दे सकते हैं प्रश्न नौ सही शब्द के सामने राइट का और गलत शब्द के नाम में गलत शब्द के सामने भ्रोंग का निशान कीजिए तो सब्जी खोटू खोटू रिक्शा साचू है पंछी खोटू पंप साचू जूते खोटू इंसान खटू बादल साचू थैला साचू ત્યાર પછી પ્રશ્ન ધ સુધ રૂપ સે લખીએ ખંભા પર તોતા બેઠા હે ખંભે પર તોતા બેઠા હે સાયકલ કા ટાયર ફટ ગઈ તો સાયકલ કી ટાયર ફટ ગઈ છોટે બચ્ચો કો મત મારો છોટે બચ્ચો કો મત મારો મે ઓર મેરી સહેલી બજાર જા રહે હે મે ઓર મેરી સહેલી બજાર જા રહે હે તુમ કહા ઝા રહે હે તુમ કહા ઝા રહે હો તો મિત્રો આ તો આપણું ધોરણ સાત વિષય હિન્દીની સ્વ અધ્યયન પોતીના પહેલાં પાઠનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોયું મિત્રો આવા જ સોલ્યુશન મેળવવા માટે આપણી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને આ વિડિયો તમારા મિત્રો સાથે શેર કરો